दोस्तों जिराफ वर्सेस एलिफेंट पूरा देखना मजा आ जाएगा। दरअसल वाटर कितनी इंपॉर्टेंट है इसी को लेकर एक विज्ञापन बनाया गया था, जहाँ पर एक पानी की बोतल को लेकर जिराफ और हाथी के बीच घमासान लड़ाई हो जाती है। यहाँ पर जिराफ हाथी के सूंड से पानी की बोतल को छीनकर अपने जबरों में दबोच लेता है और जैसे ही हाथी अपने सूंड की ताकत दिखाएगी तभी दोनों के बीच ऐसी घमासान लड़ाई स्टार्ट हो गई जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाओगे।